जिन्स तीसरी माँ हैरान बाप परेशान बाप शिकवा कुना मालिक से कह रहा था ये क्या दे दिया माँ सीधा रेस अल्हम्दुलिल्लाह मालिक तूने जैसा दिया जो भी दिया तेरा शुक्रिया उठा के सीने से लगाया माँ का दूध बच्चे या बच्चियाँ ही नहीं पीते तीसरी जींस भी पीती है जू जू बड़ा होता गया रोला बढ़ता गया बाप कहता भली लोग इसे मुझे दे दे मैं इसे छोड़ आता हूँ इसकी बरदरी के पास माँ गले से लगा लेती कि मैं इसकी माँ तुम बाप तो इसकी बरदरी और कौन सी जोर डालता तो वो मिन्नतों पर उतर आती कहा मेरे सरताज इतना दिया हुआ है खुदा का खाने दो इसे भी बाप ऊँच नीच समझाने लग जाता मगर साहब कौन जीता है आज तक ममता से रोड़ा मुआरह बनाता है बाप बाहर जाता तो इशारे होने लगते वो देखो इसके घर खुसरा पैदा हुआ है ओए वो देख खुसरे का बाप आ रहा है सरगोशियाँ मगर इस तरह कि जिसके बारे में की जा रही हैं वो सुन ले बरादरी वाले शोर करते भाई बेइज्जती हो रही है हमारी इसे क्यों नहीं छोड़ते किसी गुरु के पास लोग हमें कहते हैं वो देखो इनके चेचाजाद के घर खुसरा है मामूजाद के घर खुसरा है वो पक्का इरादा कर लेता मगर बीवी ना मानती सो ना काम रहता इस तरह पाँच साल गुजर गए अल्लाह ने मजीद औलाद दी एक बच्चा एक बच्ची बाप की आंखों के उतारें खुसरे को करीब फटकने न देता कहता जा माँ के पास भाई बहन हैरान होते पर उनको समझ कहाँ थी अभी वो माँ का लाडला दूसरों को वक्त कम मिलता इसे ज़्यादा बाप शिकवा करता तो कहती बाप का प्यार भी तो देना है इसे तभी तुझे ज़्यादा लगता पाँच साल बाद शोहर ने पक्का इरादा कर लिया अब की बार कोई बात नहीं मानूंगा छोड़ के आऊँगा कहीं बीवी को कहा तू एक नज़र डाल ले समझ गया अब की बार ज़माना जीतने वाला पर साहब बात वही कौन जीता ममता से हाँ पे सारे लाया और उसका सामान बांधने लगे शोहर कुछ देर बाद आया तो दो बैग तैयार इतना सामान इसका नहीं मेरा भी है क्यों तू कहाँ जा रही है जहाँ ये जाएगा तुम घर से निकालो दरवाज़ा बंद करो फिर मैं जानूँ ये जाने और इसका वो खुदा जिसने इसे सांस दी ज़िंदगी दी वो खुदा जो फजूल कोई चीज़ पैदा नहीं करता वो खुदा जो पत्थर में भी गजा देता कीड़े को ये इंसान है हाथ पाँव सलामत के साथ मैं भी तो हूँ कर लेंगे गुजारा बस तुम घर से निकालो बल्कि हटो में खुद चली जाती हूँ शोहर था ज़िंदगी बीती थी बीत रही थी जानता था कब हथे से ऐसी उखड़ती है कि हाथ ही नहीं आती आज उखड़ गई थी वही करना था उसे जो कह रही थी और ऐसा वो चाहता नहीं था मामता से कोई नहीं जीत सकता साहब फिर जिक्र न हुआ खामोशी हो गई तीन साल तक एक बेटी और आ गई पर माँ का लाडला वो खुचरा ही रहा वो नवे साल में था जब माँ चली गई कुछ भी न था रात सोई ऐसा कि सवेरे उठ ना सकी रोशनियों भरा घर वीरान हो गया मगर उसकी तो दुनिया ही वीरान हो गई अभी कब्र की मिट्टी खुश्क नहीं हुई कि बाप ने घर से निकाल दिया जा कहीं चला जा अब तेरा इस घर में कुछ नहीं खामोशी से निकला वहाँ की कबर पर गया दिल भर कर रोया बहुत रोया मन हल्का हुआ तो शहर की जानवर रवाना हो गया कदम कदम पर सितम करने वाली दुनिया में गुम हो गया बाप ने शुक्र अदा किया कि जान छोटी मगर अभी गहरा घाव बाकी था घर से निकाले जाने के बाद वो दरख्त से गिरे पत्ते जैसा था हवा जिधर चाहे उड़ा के ले जाए ऐसा ही हुआ एक जगह से दूसरी जगह यहाँ वहाँ कभी किसी वर्कशॉप में छोटे की नौकरी मिली तो कहीं होटल का बैरा बना बेपना हुस्न और ख़ंद में निस्वानी पान उसके लिए अज़ाब ठहरा इंसान नुमा भेड़िए उस पर झपटते वो भाग पड़ता इसी भाग दौड़ में शहर की मशहूर वरूफ शख्सियत हाजी होटलों वाला के होटल पर जा पहुँचा हाजी होटलों का मालिक था शहर में कई होटल मार्केटें, प्लाजे थे और इसके साथ साथ ट्रांसपोर्टर भी था दलेर और असूली आदमी था साफ शफाफ खरापन और बासूल आदमी था हाजी बाबा होटल बना हुआ है आपके लिए कुर्सियाँ लगी हुई हैं चार चारपाइयाँ बिछी हुई हैं यहाँ बैठो खाओ पियो जब तक जी चाहे यहाँ रहो कोई उठाने वाला नहीं मगर नशा होटल से बाहर यहाँ ऐसा कुछ करोगे तो पिछताओगे वहाँ हाजी के पास उसके कदम जम गए लेकिन साथ में मुसीबत यह कि शनाख्त जाहिर हो गई दरिंदों ने पेशकदमी की मगर यहाँ हाजी था जो कहता लाडे तू जैसा भी है जो भी है जब तक हाजी के पास है कोई माइकल लाल तुझे कुछ नहीं कह सकता हुआ भी ऐसा ही दो चार ने पेश की हाजी आड़े आया खूब बेइज्जत किया दूसरे खुद डर गए हाजी के पास गुजरे वक्त को वो बेहतरीन वक्त करार देता है हाजी उसका उस्ताद था ज़माने के सर्द गर्म समझाने वाला खुसरों के गुरु ऐसे लोगों के तलाश में रहते हैं जो इन जैसे होते हैं इनकी बरदरी के जहाँ मिले फिर साथ ले जाने की भरपूर कोशिश करते हैं इसे भी कई गुरु लेने आए पर हाजी ने भगा दिए गुरु जी मेरे जीते जी तो ऐसा सोचो भी मत बाद में जो चाहे कर लेना इस तरह वो बचा रहा दो साल तक वो बर्तन धोता रहा चाय पिलाता रहा खाना खिलाता रहा दो साल बाद होटल के साथ पान सिगरेट का खोखा पहले मालिक ने बेचा तो हाजी ने खरीद के उसे वहाँ बिठा दिया ले लाडे ये तेरी दुकान कमा और खा सत्रह साल तक वो इसी खोखे में रहा गुरु आते रहे वो नाना करता रहा कैसे छोड़ता अपने मोहसन को भला मगर एक दिन मोहसन खुद चला गया दुश्मन दार था उसी की नज़र हो गया वो दूसरी बार जी भर कर रोया यतीम सा महसूस किया खुद को साय से यकदम गहरी चिलचिलाती धूम में जो आ पड़ा था हाजी क्या मरा इस पर तो नश्तरों की बौछाड़ हो गई मगर वहाँ था कौन इसका जो रोकता गुरुओं ने फिर हल्ला बोला कहा लाडे इधर क्या रखा कसमें तू हीरा है हीरा साथ चल तुझे तेरी कीमत बताएं वो ना जाता मगर नश्तर दिन रात चुभते थे और इसे कोई ठिकाना तो करना था सो खोखा छोड़ा गुरु के आस्थाने पे आ बैठा वो वाकई हीरा था गुरु ने तराशा तो उसे खबर हुई एक साल में ही डांस में ताक कर दिया स्टेज पर जाता तो समा बांध देता ऐसा नाश्ता वजद में कि नज़र न टिकती तमाशबीनों की हाथ ना रुकते वेल कराते हुए ये नई जिंदगी थी उसकी दो तीन साल यहाँ भी थे यहाँ सब तीसरी जन्स थे लिहाजा बंटवारा नहीं था इसकी वजह से गुरु का ग्रुप सारे शहर में मशहूर हो गया गुरु इसे लाडली कहता उस दिन वो फारग था कुछ दिन पहले गुरु ने उसे एक प्लाट लेकर दिया था उसने सोचा इधर चक्कर लगा ले वैसे भी इन दिनों धंधा ज़रा ठंडा है तो क्यों ना इसकी चारदीवारी ही बनवा लें यही सोच गुरु से इजाज़त चाहिए तो उसने कार्ड झोली में फेंक दिया लाडली यह आज रात के प्रोग्राम का कार्ड है नाम पता ठिकाना लिखा है आज कहीं ना जा बड़ा प्रोग्राम है आराम कर उसने कार्ड पर नज़र डाली बुलाने वाले का नाम पढ़ा मलिक ताज खान नाम पढ़ते ही एक सनसनी उसके पूरे बदन में दौड़ती चली गई साथ ही कार्ड भी हाथ से गिर गया प्रोग्राम उसने बहुत किए थे मरूफ डांसर था रोज़ का मामूल था प्रोग्राम बड़ा हो या छोटा उसे गरज नहीं थी मगर यह मलिक ताज का प्रोग्राम अजीब हालत हो गई उसकी वो नाचना भी चाहता था और नहीं भी नाचना चाहता था उसने गुरु से पूछा गुरु ये प्रोग्राम किसने दिया है गुरु बोला लाडली मलक ताज पुराना शौकीन है उसने खुद दिया प्रोग्राम और किसने देना था फिर गुरु यादें ताज़ा करने लग गया हाय हाय लाडली क्या वक्त था मुझ पर बिल्कुल तेरी तरह समा बांध देती थी मैं और यह मलक ताज हाय हाय क्या शौकीन था हाय हाय वो सुनता रहा हैरान होता रहा प्रोग्राम एक बड़ी हवेली में था दो हिस्से थे प्रोग्राम के एक में आम आम थे गुरु के मुताबिक 10-20 रुपए वाले शौकीन दूसरा हिस्सा मोजीन के लिए था जहां नोटों की बारिश हुआ करती थी गुरु को हुक्म मिला था कि ख़ास पीस बचा के रखना गुरु ने इसे और इसके साथ एक और डांसर को रोक लिया मगर लाडले ने इनकार कर दिया कहने लगा गुरु आज खास प्रोग्राम में बस मैं नाचूँगा कोई दूसरा नहीं ऐसा होता नहीं था मगर ना जाने उसके लहजे में क्या बात थी कि गुरु इनकार ना कर सका प्रोग्राम शुरू हो गया वो पर्दे के पीछे बैठा देखता रहा खूब हाहाकार मची हुई थी मगर उसकी नजरें दुल्हे पर टिकी थीं बगैर पलक झपकाए देख रहा था गुरु से ये इनमाक छुप ना सका पूछ बैठा लाडली सच बोल क्या मसला है आज तुझे मैं देख रही हूँ तू तो हंसना चाहती है और रो पड़ती है रोना चाहती है तो हंस पड़ती है तो खुश भी बहुत है तो गमगीन भी बहुत है बोल आखिर मसला क्या है दो आंसू आंखों से निकले मेकअप ज्यादा रुखसारों पर लकीर डालते कहीं गिर गए और वो रोते हुए हंसने लगा गुरु बस आए देखो फिर ना कोई ऐसा प्रोग्राम देखा होगा ना आइंदा देखोगे जैसा आज है 11 बजे के बाद दूसरा राउंड शुरू हो गया ये एक बड़े हाल में था जहाँ गाँव तकके लगे हुए थे और महदूद तादाद में कुर्सियां भी थीं वहाँ मौजूद अफराद की तादाद भी महदूद थी मगर जो थे सब टुन थे बोतलें खुली पड़ी थीं गिलास खनक रहे थे चर्स भरे सिगरेटों का धुआं जाले बनाता हुआ गायब हो रहा था सब के सब मोजी शहर थे बड़ी इज्जतों वाले रात का अंधेरा जिनके करतूत छुपा लेता है इसकी नज़र तम तमाते चेहरे वाले मलक ताज पर टिक गई जो पिए हुए था वो भी मगर कुछ कम सास छिड़ गए वो घुँघरू पहने मैदान में उतर गया नगमे के बोल बुलंद हुए मायनी नी मैं किन्नू आँखा दर्द में छोड़े दा हाल नी छन छन चन, छन चन छना एक बिजली सी कूदी उसके रोगो में पाँव थे टिकते ही नहीं थे साज क्या कह रहे हैं आवाज़ क्या कह रही है कुछ पता नहीं वो बेखुद था गुरु समेत सब के सब पुराने शौकीन हैरत ज्यादा ऐसा डांस कहीं नहीं देखा था गुरु को उसकी आंखों में नमी नजर आई साथ वाले से बोला हाय हाय रंगीली मुझे तो लाडली की आंखों में लहू के अथरू नज़र आ रहे हैं मौला खैर करे पर आज खैर नहीं थी वो नाचता रहा नोट निछावर होते रहे बह के बह के शराबी आगे बढ़ते लिपटने की कोशिश करते मगर लिपट ना सकते दूर जा गिरते मगर मलग था जब भी करीब गया वो खुद सिमट के बहों में आ गया उसके तम चेहरे पर फख्र व रूर की लाली उभरी कि देखो जो किसी को हाथ नहीं लगाने देता मेरे पास खुद चला आता है तीन घंटे गुजर गए वो नहीं थका पर देखने वाले लुढ़क गए बदहोश हो गए बेतरतीब हो गए प्रोग्राम रुक गया मलक ताज और कुछ दूसरे होश में थे रिवाज है कि ऐसे मौके पर जो मेज़बान होते हैं आगे बढ़ते हैं नोटों के हार गले में डालते हैं कुछ नकद देते हैं और तब डांस पार्टी रुखसत होती है वही हुआ मलक ताज ने सब के गलों में हार डाले वो आखिर में था निकाह मतलाशी किसी की खिलाफ मामूल नोटों का थैला उसने नोट लेने ले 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 वाले से ले लिया था जो अब इसके हाथ में था आखिरकार वो मलक ताज रूप रूबरू पहुंचा निगाहें मिली एक शतानियत सी लपकी मलक की, की आंखों में हाथ बह के रुखसारों पर लगे और हार पहना दिया ख़त्म नहीं नहीं कहाँ ख़त्म लाडले ने हाथ पकड़ लिया पहचाना मलक जी गुरु तन खड़ा हो गया जिस दास्तान ने आज मुनकशिफ होना है उसका वक्त आन पहुंचा नहीं लाडली पहली बार देखा तुझे पर गर्विदा हो गया हूँ तेरा पूरे दिल से उसने हार उतार कर हाथ में पकड़ लिया पर मलक जी मैंने तो पहली बार नहीं देखा आहिस्ता आहिस्ता करीब हो गया बाहों में सिमट गया मदत से तरसा हुआ था इन बाहों में आने के लिए इतना करीब होने के लिए हाय हाय लाडली आज तो उन्हें दिल जीत लिया हाथ जेब की कितने बढ़े कुछ निछावर करने को मगर लाडले ने पकड़ लिए नहीं मलक जी अब बस अब और कुछ नहीं लेना अब मैंने निछावर करना है निछावर होना है खामोशी बस एक गुरु जानता था कि कुछ होने वाला है पर क्या ये उसे भी मालूम नहीं था लाडले ने हार उतारा मलक के गले में डाल दिया आंखें डाली आंखों में आज तक तो खुसरे लेते हैं वेल बधाई हार पर मैं आज देकर जा रहा हूँ मलक जी नोटों का थैला खोला नोट पकड़े मलक पर फेंक दिए मुझे पहचानो मलक जी मैं वो बदनसीब हूँ जिसका बाप उस पर आशिक है ये लो मलिक जी ये एक खुसरे की बेल अपने बाप पर दिल धक से रह गए नशा गहरा होता होता उतर गया बंद होती आंखें पूरी की पूरी खुल गईं गुरु को झटका लगा साथी थर्रा कर रह गए जागते सोते शौकीन जाग उठे ये क्या कह रहे हो नोटों को पर धकेलता मलक चीख पड़ा पर वो नोट फेंकता जाता था रोता जाता था और कहता जाता था वेल अफलाक अहमद की मलिक ताज पर एक आधे बेटे की वेल, एक आधी बेटी की वेल वेल भाई की शादी पे बाप पर वेल खुसरे की मलिक मलिक ताज मैं अफलाक अहमद हूँ आंसा परवीन का बेटा ये देख इधर आँख खोल ये मैं ये तू और ये मेरी जन्नत मेरी माँ और ये रोशना तेरी और आंसा परवीन की बेटी और मेरी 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 बहन पर कहाँ रिश्ते चलते हैं पग से वो तो धुतकारा हुआ अब कौन भाई कौन बहन वो बिलक बिलक के रो दिया खुद क्या रोया नशियों को भी रुला दिया गुरु रो पड़ा साथी रो पड़े और मलकताज आंसू थे इस मलक की आंखों में मलक ताज रो पड़ा बिलक पड़ा धरती ज़मीन ज़रा जगह तो दे मुझ पर उलट पड़ मुझे छुपा तो सही मगर साहब ऐसे मौकों पर धरती जगह नहीं दिया करती पैरों से पकड़ के जू धड़ाम से गिरा देती है जैसे वो गिर गया था धरती पर अपनी नज़रों से लाड़ला नोट फेंकता जाता रोता जाता लाखों मिले आज तेरे घर में मगर एक भी नोट नहीं लेकर जाना ये ले ये भी, भी व्हील उतना ही खाता मैं जितने तूने आज एक रात मेरे छावर किए मुझ पर एक कमरे में रह लेता मगर मगर गुरु आगे बढ़ा उसके साथ ही आगे बढ़े संभल नाड़ ले सँभल नाड़ ले वो बिलकता रहा नोट फेंकता रहा तड़पता रहा गुरु मेरा गुरु है तो उलटते जो आज मिला चल उलट मुझे ले चल यहाँ से गुरु उसका गुरु था कोई नहीं पहुँच सकता था उस दर तक जो अफ्लाक अहमद उर्फ लाडले उर्फ लाडली को था गुरु पहुँच सकता था सो पहुँचा उलट दिया नोटों का थैला बलक ताज पर जो अब नोटों में छुपा शिर रहा था अल्लाह जाने किस बात पर